नमस्कार दोस्तों, मैं निरपेश चौधरी स्वागत करता हूं आपका इंडिया एनपीआर न्यूज 24 में। आइए ले चलते हैं आपको आज की कुछ ताजा खबरों की तरफ। ट्रक ड्राइवर से ऑनलाइन ठगी करने वाला अभियुक्त गिरफ्तार। जनपद हापुड़ पुलिस द्वारा जनपद में साइबर क्राइम पर अंकुश लगाए जाने हेतु चलाए जा रहे अभियान के अंतर्गत थाना बाबूगढ़ पुलिस द्वारा दिनांक 19 मार्च 2021 को थाना बाबूगढ़ क्षेत्र में ट्रक ड्राइवर के साथ ऑनलाइन फोन पे एप्लीकेशन के माध्यम से 99,000 रुपए की हुई ठगी की घटना के संबंध में थाना हाजा पर पंजीकृत मुकदमा आधार संख्या 97/2021 धारा 420 भादवी व 66D IT एक्ट का सफल अनावरण करते हुए घटना में संलिप्त एक अभियुक्त को गिरफ्तार किया गया है, जिसके कब्जे से ठगी के 28,000 रुपए, एक मोबाइल फोन, एक सिम कार्ड, एक पैन कार्ड व RC बरामद हुए हैं। गिरफ्तार अभियुक्त का नाम तौफिक पुत्र इलियास निवासी गांव देवसरस थाना गोवर्धन जनपद मथुरा। ऐसी ही ताजा खबरों के लिए बने रहिए हमारे चैनल इंडिया एनपीआर न्यूज 24 के साथ। धन्यवाद।